देखिए, अस्थमा ना एक दिन में डेवलप नहीं होता। जिस भी बच्चे को या बड़े को क्रॉनिक कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम रहती है, साइनस की प्रॉब्लम रहती है, टॉन्सिल्स रहते हैं, और वो राइट टाइम पे डायग्नोज नहीं होके और ट्रीटमेंट उसका अगर नहीं होगा तो वो लेटर स्टेजेस में अस्थमा बनेगा। अस्थमा के केस में अगर आपने रेगुलर ट्रीटमेंट नहीं कराया तो फेटल भी हो जाता है। अगर आपने नेट पे भी देखा हो या ये बहुत बड़ा केस बना था 2019 आई सपोज, तो एक लड़की की डेथ हो गई थी अस्थमा से क्योंकि उसको राइट टाइम पे ट्रीटमेंट नहीं मिला। ये मीडिया में भी आया था, न्यूज में भी आया था बहुत। तो आप गूगल भी करोगे तो आपको पता चल जाएगा अस्थमा डेथ पे।